हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूँ एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल एग्ज़ाम जेस्ट में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल और एएसआई की जो आपकी टाइपिंग होने वाली है उसमें किस तरीके से आपको परफॉर्म करना है और क्या आपका फॉर्मूला है, कितने की स्ट्रोक के बाद आपका जो सिलेक्शन है टाइपिंग में हो जाएगा। क्योंकि इसी सेम फॉर्मूले पर एनटीपीसी की जो टाइपिंग है वो हुई थी, जहां पर आपकी एक मिस्टेक्स को 10 टाइम्स कर दिया जाता था, यानी कि 10 गुना कर दिया जाता था, और जो आपकी ग्रॉस स्पीड थी उसमें से आपकी घटाया जाता था। तो ये जो टाइपिंग का फॉर्मूला है ये काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है और ये किसी किसी डिपार्टमेंट में ही अभी लागू हुआ है। बाकी एसएससी के डिपार्टमेंट में और बाकी केवीएस वगैरह के में ये फॉर्मूला नहीं है। तो इस पे हम डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरीके से मेरी जो स्पीड थी वो 53.54 आई थी इसी फॉर्मूले के अंदर एनटीपीसी में। मैं आपको उसका स्क्रीनशॉट भी दिखाऊंगा, मेरे पास उसका आरटीआई का रिप्लाई है, आप देख सकते हैं। और उसके ऊपर मैंने वीडियो भी बना रखी है, आप प्ले लिस्ट में जाकर उस पर भी देख सकते हैं कि किस तरीके से मेरे कितने की स्ट्रोक रहे थे, कितनी मेरी मिस्टेक्स हुई थी, कितने मेरे एक्यूरेसी थी, कितना मेरा वर्ड पर मिनट टाइपिंग आई थी। तो अगर मैं बात करता हूँ सीआरपीएफ के लिए, तो सीआरपीएफ में देखिए, आपको अगर बिगनर हैं, आपको टाइपिंग नहीं आती है, तो देखिए सिंपल सी बात है, आप इस फॉर्मूले में जिनको टाइपिंग नहीं आती है, जिनकी 15, 20, 25 स्पीड है, वो कैंडिडेट इस फॉर्मूले पर क्वालिफाई नहीं कर सकते। क्योंकि ये जो फॉर्मूला है ये मिस्टेक्स जितनी ज़्यादा आपकी होती रहेंगी, स्पीड आपकी उतनी कम कर देगा। मैं एग्जाम्पल के थ्रू आपको बताता हूँ। जैसे कि एक जो वर्ड होता है वो 5 अल्फ़ाबेट जब आप दबाते हैं तब बनता है। तो आप मान के चलिए कि आपने 500 वर्ड जो है टाइप किए 10 मिनट के अंदर, और उसके अंदर से आपके 5% एरर जो है मिस्टेक्स अलग हो गई, यानी कि 25 मिस्टेक्स आप कर सकते हैं। लेकिन जैसे ही आप 26 मिस्टेक करेंगे तो वो जो 26वीं एक एक्स्ट्रा मिस्टेक होगी वो आपकी 10 टाइम्स हो जाएंगी, और आपकी 50 माइनस 10/10। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैलकुलेशन किस प्रकार से होती है, और उस प्रकार से आपकी जो स्पीड है वो 49 वर्ड पर मिनट आ जाएगी। उसी प्रकार से अगर किसी कैंडिडेट की स्पीड मात्र 30 ही है, 35 ही है, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, क्योंकि ऐसा ज़रूरी है इसके अंदर की टाइपिंग में जितना भी आप ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितना आप गो थ्रू होंगे वर्ड के साथ, उतनी आपकी एक्यूरेसी और आपकी टाइपिंग स्पीड जो है बढ़ जाएगी। मेरी जो है इसी फॉर्मूले पर एनटीपीसी के अंदर 53.54 के समथिंग जो है वर्ड पर मिनट स्पीड आई थी। 53 हो या 52 हो, तो मैंने किस तरीके से किया था, तो देखिए मैं जो था, आप जितना भी हो सके लंबी टाइपिंग कीजिए, आधा घंटा, 40 मिनट, 45 मिनट। अगर आप 45 मिनट 40 मिनट के बाद 10 मिनट की टाइपिंग करते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपकी स्पीड जो है बढ़ जाएगी। और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी एक्यूरेसी पर ध्यान दें। 95% एक्यूरेसी पर नहीं, 98-99% एक्यूरेसी पर अपनी बनाकर चलिए। अगर आप मान लीजिए 35 वर्ड पर मिनट के हिसाब से लिखते हैं और आपकी एक्यूरेसी 98 है तो आप सेफ हैं। लेकिन आप अगर 40 वर्ड पर मिनट की स्पीड से लिखते हैं और आपकी एक्यूरेसी जो है 92 है तो कुछ भी फ़ायदा नहीं है, या 91 है तो आप फेल कर जाएंगे। क्योंकि इसके अंदर फुल मिस्टेक्स, हाफ मिस्टेक्स, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अगर आपको इन सब चीज़ों के बारे में नहीं पता कि किस तरीके से स्पीड जो है डेवलप की जाती है, क्या करना चाहिए, कीबोर्ड कौन सा इस्तेमाल करना चाहिए, तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या मैं एक सेपरेटली वीडियो भी आपको बना दूंगा अगर आप इस पर चाहते हैं वीडियो बनाना। तो इस वीडियो में बस इतना ही। जो इसका फार्मूला है वो और डिपार्टमेंटों के फार्मूले से अलग है, इसलिए सीआरपीएफ की जो टाइपिंग है वो ज़्यादा ही डिफ़िकल्ट होती है बाकी और डिपार्टमेंट से। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।